सोचिए, जब किसान अपने खेत में गेहूं का बीज डालता है तो आम का पेड़ उगने की उम्मीद नहीं करता। वह जानता है कि जो बीज डाला गया है उसी का फल मिलेगा। प्रकृति इतनी ईमानदार है कि कभी धोखा नहीं देती। अगर बीज गेहूं का है तो गेहूं ही उगेगा, चाहे किसान अमीर हो या गरीब, चाहे वह पूजा करता हो या नहीं। इसी तरह हम जो विचार, भावनाएं और कर्म अपने भीतर और बाहर फैलाते हैं, ब्रह्मांड उन्हें उसी रूप में हमें वापस लौटा देता है। यह कोई चमत्कार नहीं, बल्कि अस्तित्व की सीधी सादी गणित है। अगर आप किसी से प्रेम से बात करते हैं, मुस्कान देते हैं, तो सामने वाला भी अनजाने में आपके प्रति कोमल हो जाता है। यह उसकी मजबूरी नहीं, बल्कि ऊर्जा का